गुड आफ्टरनून गाइज, वेलकम बैक टू चैनल। गाइज आज एक इस तरह की इशू आ रहा है हमारी अल्टो में, जिसका हमने लास्ट टाइम जो पहले सर्विस हुई थी उस सर्विस कराने के बाद पता नहीं क्या इसमें साउंड आ रही है, एक्स्ट्रा साउंड आ रही है। मतलब जैसे कि केबिन में बहुत ज़्यादा साउंड जनरेट कर रहा है बेसिकली इंजन, और वो बहुत ही ज़्यादा मतलब परेशान कर रहा है, बहुत ही डिस्टर्ब कर रहा है। और ऐसा लग रहा है कि फर्स्ट सर्विस के बाद हमारी गाड़ी जो है ना वो बेसिकली रिदम में जानी चाहिए थी और रमा हो जानी चाहिए थोड़ी बहुत। बट ये तो फर्स्ट के बाद इसने कुछ ऐसी साउंड जनरेट करनी शुरू कर दी है कि बहुत ही ज़्यादा मतलब परेशान कर रहा है। तो अब फिलहाल हम जो है ना इसका जो यहाँ से सर्विस हुई लास्ट, तो वहीं पे जा रहे हैं राणा मोटर्स का सर्विस सेंटर है जहांगीरपुरी, और वहाँ पे चेक कराएंगे कि भाई फर्स्ट सर्विस के बाद ये क्या ऐसा इशू है। फिलहाल मास्क लगाता हूँ भाई, थोड़ा अभी सिचुएशन ऐसी है। तो भाई वहाँ जाके एक बार चेक कराते हैं कि ऐसा क्या इशू आ गया है कि या कुछ इसकी स्पीड बढ़ी हुई है जिसकी वजह से ये इस तरह की साउंड आ रही है। तो गाइस आप एक बार देख सकते हैं केबिन में साउंड इतनी ज़्यादा आ रही है ना। अगर आपको कैमरा एडजस्ट सही कर रहा है, कैमरे का माइक जो एडजस्ट सही कर रहा है, तो मैं देखना चाहूँगा कि इसकी थोड़ा सा लोड भी मान रही है एक्चुअली ये, और लोड के साथ साउंड तो कर रही है। और मुझे लगता है कोई फर्स्ट सर्विस में जब ये गई थी ना, तो इसकी जो कुछ ट्यूनिंग वगैरह छिड़ी है इनसे, मैकेनिक वगैरह से, और उन्होंने फटाफट, आपको पता है फर्स्ट सर्विस में थोड़ी साफ से करते हैं और 2-4 नट टाइट करके, ज़्यादातर मैंने देखा ऐसे करते हैं, बाद में फिर वो कस्टमर का ही टाइम खराब होता है। और गाइज सभी लोगों से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जो पहले रोड पार करने वाले लोग हैं ना उनको पार करने दें, उसके बाद निकल जाएं, कोई ऐसी आफत नहीं आ रही। तो ये बहुत ज़रूरी है पेडेस्ट्रियंस के लिए। और गाइज एक चीज़ तो और है, आज जब ना थोड़ी गर्मी बढ़ गई जैसे दिल्ली में, तो ऑल्टो का जो एसी तो सही परफॉर्म कर रहा है फिलहाल। मतलब दो जो सेकंड लेवल पे मतलब ठीक ठाक कूलिंग आ रही है। पीछे जो विकास जी बैठे हैं ना, उनको तो बहुत सर्दी लग रही है। विकास जी सर्दी लग रही है, और संजीव आपको भाई तेरा सर्विस सेंटर तो गलियों में जाके है, अरे कहाँ घुस के आगे पतली गली में ऐसी जगह सर्विस सेंटर खोल रखा है। मैप के अकॉर्डिंग तो मुझे लग रहा है कभी कोई और जगह ना हो। ये बिल्कुल एकदम मार्केट वाला एरिया आ गया जहाँ पे राणा वालों ने अपना सर्विस सेंटर खोला हुआ है। देखते हैं फिलहाल कहाँ है। संजीव भाई क्या गाड़ी नहीं ली क्या तुमने? मजलिस पार्क जाना पड़ेगा तेरा, मजलिस पार्क जो है ना बड़ा फेमस है। मजलिस पार्क जाने के लिए नहीं लिए, मजलिस पार्क पे है तुम्हारा सर्विस सेंटर। पता नहीं यार, लास्ट टाइम तुमने मजलिस पार्क ले गया था, मुझे मजलिस पार्क नहीं मिला था, रात में तुमने खो दिया था मुझे। चल कोई नहीं भाई, हाथ देख लेना। हाँ देखते हैं आज कहाँ है तेरा मजलिस पार्क ना आके दे रहा है भाई। मुझे लग रहा है मेरे पास वही रोड है जहाँ से हम आए संजीव। इसी रोड पे दिखा रहा हूँ। अब पता नहीं क्या दिखा रहा है। अरे क्या उल्टा सा लगा रखा सेंटर के ऊपर। अजी भाई राणा मोटर्स तो खो गया भाई, उल्टे आगे रास्ता बनता जैसी भी खड़ी थी वहाँ तो। अरे भाई कहाँ जाने राणा मोटर्स, मुझे इंजन इसका नहीं खुलता दिखे रास्ते में आज। जी भाई राणा मोटर्स ने धुएं निकाल दिए भाई। राहुल भाई क्या करूँ, जाम लगा हुआ है यार। राणा मोटर्स और ज़्यादा धुएं निकलेंगे फिर तो मुश्किल हो जाएगा भाई। अब धुएं तो निकलेगी। गाइस जहाँ से वापस आए थे, जहाँ से आए थे राणा मोटर्स की तरफ, वापस उधर ही जा रहे हैं। ये मेट्रो स्टेशन, उससे अगला मेट्रो स्टेशन, फिर रेड लाइट। और आज गूगल ने फेल कर दिया भाई। गूगल ने फेल कर दिया, गूगल मैप ने फेल कर दिया। और भैया बहुत मशक्कत करने के बाद ये दिखा तो है बोर्ड राणा मोटर्स, ये देखो इन पत्तों के पीछे छुपा हुआ है। देखते हैं अब ये तो भाई आ गया, यहाँ पे वही है। किधर है भाई राणा मोटर्स? मेरी गाड़ी यार, अब याद है। होंडे तो आ गया, इधर ही होगा राणा मोटर्स भी, इधर निशान भी है, टाटा का भी है, और राणा मोटर्स विदिन एंड समथिंग इट शुड बी हियर। तो डिलीवरी भी इधर ही है। हाँ इंडस्ट्री एरिया है ये। टोयोटा भी आ गया, निशान भी आ गया, सब आ गए, बट राणा मोटर्स नहीं आया। वाह भाई वाह, 1 घंटा हो गया 8-7-8 किलोमीटर के रूट में चलते हुए।
हम भी ब्लॉगर बन गए भाई, ज्यादा ही मुझे लग रहा है। फोन ठाए फिरे। ये है शायद। राणा मोटर्स सर्विस रिसेप्शन। नहीं, वाह भाई वाह, स्कोडा भी आ गया। ये देखिए स्कोडा, बट राणा मोटर्स नहीं आएगा क्योंकि हमें इसमें जाना है। राणा मोटर्स ना आवे भैया। ये आगे मारुति की शुरू होगी राहुल भाई, आगे लग रहा है। चलो आ गया, अरे आ गया, आ गया, आ गया। ये है राणा मोटर्स। और फाइनली ये राणा मोटर्स आ गया भाई। एसटीसी करवा दी इसने हमारी आज। ये है राणा मोटर्स, ये राणा मोटर्स। चलो चलते हैं अंदर, घुसते हैं। ये जो ये एक्स्ट्रा आवाज आ रही है कुछ, छोड़ दे एक बार तेज देके छोड़िए एकदम। हाँ ये देखिए, ये जो एक्स्ट्रा आवाज आई ना, ये इससे बहुत ज्यादा मतलब दिमाग को। भाई अभी हमने एक बहुत अलग ही जबरदस्ती चीज देखी। जो 15 मिनट का रास्ता है ना, हम 1.25 घंटे में पहुंचे हैं यहाँ पे रोहिणी सेक्टर 15 से राणा मोटर्स। ये जहांगीरपुरी में पड़ता है ना। हाँ, तो अभी देख लो दिल्ली में कितना खतरनाक जाम है। मतलब अगर आपको 15 मिनट के लिए जाना है तो 1.25 घंटा लगेगा आपका। जो भाई ये नाम इस वीडियो को देख रहे हो ना, तो इधर मत घुसना भाई। आजादपुर साइड या आजादपुर और ये जानदेव चेक कर रहे हैं हम क्या नाम, जो साउंड आ रही है ना, तो मारुति से फिलहाल हमारे साथ सर है, वो एक बार टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं कि ये जो एक्स्ट्रा साउंड केबिन में आ रही है वो क्यों आ रही है। बाकी सर को दिखाएंगे नहीं हम, क्योंकि सर कह रहे हैं कि थोड़ी कुछ महसूस हो रहा है सर। वैसे तो अभी स्पीड दी नहीं हमने। कितनी स्पीड पकड़ती है? जैसे ही इसको हम आरपीएम मीटर तो बेसिकली इसमें है नहीं होता है। अच्छा। 10 से 20 की स्पीड तक। हाँ, नहीं उसके बाद तीसरे से जब ऊपर चलते हैं ना, हाँ, तीसरे तो चौथा शिफ्ट कर देते हैं, तो ये साउंड बनती है बेसिकली। लेकिन जब स्पीड का गियर जो 40 की स्पीड होगी ना, 4th गियर पे होना चाहिए। नहीं एक्चुअली उसमें आपकी कितने फायदे हैं? फोर्थ में भी हुई है जी, ठीक है। थर्ड में भी चलाई है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है, मतलब एक पर्टिकुलर एक पे चलाई है। थर्ड पे भी चली है, फोर्थ पे भी चला के। तो ऐसे तो आवाज नहीं आने वाली इसमें। एक मेरे आरपीएम हाई है हाँ। और मैं 3rd गियर पे चला रहा हूँ उसको, हाँ। तो वो साउंड ज्यादा करेगा हमेशा, तो वो मांग रहा है पावर आगे भागने के लिए। नहीं, और गियर आपका दे रहा हूँ, इंजन भी घूं का साउंड करता है। देखो मैं चला लूंगा, आपके सामने चला के दिखा दूंगा एक बार। समझी वाली साउंड भाई, कुछ साउंड फील हो रही है अभी तक तो लग नहीं रही मेरे को। तुम देखो आगे बैठे हो, आवाज आ रही है। यार। मुझे भी कम सी आ रही थी फिलहाल, और ये वही है ना, यहाँ आएगी कहाँ। आवाज बैठी, हम बैठेंगे, हम किस लिए हैं, आवाज आएगी। आवाज निकालो इसमें से सर। मेरे को तब से ही आ रही है यार, ये जब से है ना क्या होता है ना, वो फसल क्या होता है, फिटोड़ा साफ होता है, और फिटोड़ा साफ ये जनरल चेक होते हैं। इंजन में डला है इसमें फर्स्ट वाले में। इसमें अल्टो में डलता है। अच्छा, ये कैसे इंजन है या नॉर्मल इंजन है सर? ये तो नॉर्मल है, और दूसरे आते हैं सारे केस सीरीज वाले इंजन है, सारे जितने आ रहे हैं सब केस सीरीज। या BS6 में नॉर्मल इंजन भी आ रहे हैं? नहीं, इसमें जो अल्टो 800 में हाँ। इसका ऑयल चेंज जरूर होता है, और जो बाकी जो सब गाड़ियों में उसमें नहीं है। ये देखो, ये एक्स्ट्रा हाँ, ये आवाज आ रही है। केबिन ज्यादा साउंड बन रही है, जबकि शीशे बंद है सारे के सारे। आप देखिए 3rd गियर किस पे डाल, 30 Fourth है। अब 4th डाला आपने। नहीं, मुझे डल चुका था वो। ये देखो, आप ऐसे भी देखो ना। मतलब एक्स्ट्रा साउंड लग रही है कहने का मतलब। 5 में डाली, अभी तो 5 में नहीं डाला, 70 की स्पीड में चल रहे हैं। हाँ भाई, मैं बाहर हूँ। तो ये नॉर्मल साउंड है क्या इसकी? हाँ, ये साउंड में दूसरी, ये तो अल्टो है। तो फिलहाल आपको मैं वो दिखा देता हूँ। एक काम करते हैं, अमित जी आपका नाम? शमीम। हाँ शमीम जी, तो एक बार हमें क्या कहते हैं 1000 किलोमीटर वो चला के देखते हैं बड़ा वो साउंड। खड़ी उधर ही। गाड़ी और होनी जरूरी है, इसका मतलब तो कहीं ना कहीं। अच्छा, कि अभी आप गाड़ी चलाओ ना, ऊपर ही है क्या बैग? 4th गियर 40 पे चल रहा है। आप देखिए इसको, नहीं, आप ये क्यों नहीं देख रहे? आप ज्यादा घूमे गाड़ी नहीं उसके हिसाब से। आप आरपीएम ज्यादा गाड़ी पावर मांग रही है, आप उसको हाँ, पावर नहीं दे रहे आप मैं उसको। समझ गया मैं, वो तो बात ठीक है, पर इतनी नहीं आती और गाड़ियों में। अरे मैं आपको इससे दूसरी नई गाड़ी आई तो 800 है, मैं 1000 सीसी दिखाता हूँ आपको उसमें। ये देखो मोटी आवाज। आपने रेस कितनी दे रहे हो उस पर? पावर रेस ऐसे थोड़ी दी जाएगी। चलो देखो, अब मैं देखो हाँ, आराम से नॉर्मल देखो। हटाओ, बताइए। और 3rd गियर आपका तो 50। कहीं ना कहीं देखो, मैं मानता हूँ चलो इसमें आवाज नहीं है, तो कहीं ना कहीं केबिन भी साउंड है इसके।
केबिन साउंड मतलब साइलेंट नहीं है इतना इसका, ये है बस पंगा संजीव। केबिन साइलेंट नहीं है, इंजन काम रहेगा। एक बार 1000-1500 किलोमीटर वो चला लेते हैं, शायद रिदम में आ जाए। देखो मैं वो कोई वो नहीं निकाल रहा हूँ, कोई फॉल्ट नहीं निकाल रहा हूँ मारुति को। इतनी होगी तो इतनी होगी, क्या कर सकते हैं। बस 24 व्हील्स नाम से मेरा। तो देखो हम किसी को डिफॉर्मेशन तो करना नहीं चाहते, और खासकर मारुति की तो कोई इसमें कि गाड़ियाँ आज नंबर 1 क्यों है, क्योंकि कहीं ना कहीं सर्विस ठीक ठाक ही देते हैं। तो फिलहाल एक बार थोड़ा ड्राइविंग संजीव, थोड़ा ड्राइविंग जो है ना एक बार आरपीएम के अकॉर्डिंग करनी है। बेसिकली जहाँ पे सेकंड की जरूरत है, थर्ड की जरूरत है, उसके अकॉर्डिंग ही लगाना है। तो फिर एक बार जो धीरे धीरे पता लगता रहेगा। जहाँ 10,000 चली मुझे लगता है साउंड ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। तो गाइस फिलहाल मारुति वालों ने, आपने देखा होगा वीडियो में, ये बोला है कि इसको मतलब एकदम सूटेबल आरपीएम के अकॉर्डिंग जो है करंट गियर जो है लगाना है। एक्चुअली मैं तो सभी तरह से चला के देखी थी, मुझे थोड़ी साउंड लगी थी, बट सभी संजीव थोड़ा सा ड्राइविंग में भी न्यू है, तो शायद इसको भी धीरे धीरे टैक्टिक्स पता लग जाएगी। तो एक बार 1000 कुल 1300 किलोमीटर गाड़ी चली है, 4-5 हज़ार चलने देते हैं, तब जाके 10,000 के बाद, मैं तो कहूँ 10,000 के बाद ये इसकी एकदम एक्चुअल साउंड करेगी, तो शायद केबिन और साइलेंट हो जाए। तो फिलहाल चलते हैं गाइस। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना, और जो भाई नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना एक बार। थैंक यू सो मच गाइस, थैंक्स अ लॉट।